उड़ने में असमर्थ शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। शुतुरमुर्ग के 3 पेट होते हैं। शुतुरमुर्ग के दौड़ने में प्रत्येक पैर पर केवल 2 उंगलियां, अधिकांश पक्षियों में 4 होती हैं, होने से मदद मिलती है। बड़े पैर के अंगूठे पर बड़ा नाखून होता है। भीतरी पैर खुर जैसा दिखता है। 15 सेंटीमीटर लंबे विशाल अंडे किसी भी जीवित पक्षी से सबसे बड़े हैं। हालांकि इसका वजन 2 दर्जन मुर्गी के अंडों जितना है। शुतुरमुर्ग की आंख किसी भी जमीनी जानवर की तुलना में सबसे बड़ी होती है, जो लगभग 5 सेंटीमीटर चौड़ी होती है, जिससे शेर जैसे शिकारियों को लंबी दूरी से देखा जा सकता है।